तो गाइस ये है एक 25,000 रुपीज का बजट पीसी बिल्ड। तो विक्रम सर इसमें क्या क्या हम लोगों ने कंपोनेंट्स यूज किए? इस पीसी में जो हमने कंपोनेंट्स यूज किए हैं, एमडी का Ryzen 5 4600 प्रोसेसर जो 6 कोर 12 थ्रेड के साथ आता है, और MSI का B450M Pro मदरबोर्ड, और 16GB T-Force का रैम हमने इसके साथ यूज किया है। WD का ग्रीन SN350 500GB NVMe SSD यूज किया है। सर्कल का इसमें हमने पावर सप्लाई यूज किया है। केस भी जो है हमने विथ 4 फैन के साथ सर्कल का यूज किया है। तो ये जो पीसी पूरा है 25,000 में बन जाता है और सुपर कंप्यूटर लैपटॉप में आपको मिल जाएगा। तो गाइस अगर आपको एक बजट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो सुपर कंप्यूटर्स एंड लैपटॉप्स को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। उसका नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया है और व्हाट्सएप लिंक अबाउट सेक्शन में है, तो आप उनको जरूर कांटेक्ट कर सकते हो।